2050 में इन जानवरों और खाने वाली चीजों को मिला दिया जाए तो वो कितने खतरनाक और कितने यूनिक दिखेंगे। चलिए आज इस वीडियो में हम वही जानने वाले हैं। नंबर 1, 2050 में इस पिज्जे को और इस कछुए को मिला दिया जाए तो वो कितने खतरनाक और कितने ब्यूटीफुल दिखेंगे। चलिए देखते हैं। नंबर 2, 2050 में इस बालू को और इस बर्गर को मिला दिया जाए तो वो कितने खतरनाक और कितने ब्यूटीफुल दिखेंगे। चलिए देखते हैं। नंबर 3, 2050 में इस एलिफेंट को और यूनियन को मिला दिया जाए तो वो कितने खतरनाक और कितने ब्यूटीफुल दिखेंगे। चलिए देखते हैं। नंबर 4, 2050 में इस पेंगुइन को और डोनेट को मिला दिया जाए तो वो कितने खतरनाक और कितने ब्यूटीफुल दिखेंगे। चलिए देखते हैं।